साल 2024-25 का जो रिक्रूटमेंट साइकिल है वो अभी आरंभ हो गया है। इसी के तहत जो अग्निवीर रिक्रूटमेंट की जो नोटिफिकेशन है वो कल रात 12 बजे से लाइव हो गई है। सभी कैंडिडेट जो भारतीय सेना को ज्वाइन करना चाहते हैं, उसका हिस्सा बनना चाहते हैं, उनके लिए सुनहरा मौका है कि इस नोटिफिकेशन के थ्रू वो अभी अप्लाई कर सकते हैं भारतीय सेना में अग्निवीर के तौर पर भर्ती होने का। जो ये नोटिफिकेशन है 13 फरवरी सुबह 12 बजे, यानी जैसे हम बोलते हैं 1200 आवर्स से 22 मार्च रात 12 बजे तक नोटिफिकेशन लाइव रहेगा। सभी कैंडिडेट ज्वाइन इन नामी वेबसाइट के द्वारा इस नोटिफिकेशन पर क्लिक कर कर अपना रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर सकते हैं। पिछली बार की तरह 250 रुपये की आपकी रजिस्ट्रेशन फीस है। टोटल जो फीस है वो 500 रुपये है, जिसमें से 250 रुपये कैंडिडेट दे रहा है और 250 रुपये गवर्नमेंट दे रही है। रजिस्ट्रेशन के माध्यम आप आधार कार्ड के थ्रू और अपने मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट दोनों में से किसी के थ्रू भी आप रजिस्टर कर सकते हैं वेबसाइट के ऊपर। यदि आप आधार कार्ड के थ्रू रजिस्टर करते हैं तो आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो एक्टिव होना चाहिए, जो आधार कार्ड के साथ लिंक्ड है, और साथ ही साथ आपका ईमेल एड्रेस भी एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि इस रजिस्ट्रेशन से संबंधित या आगे की जितनी भी कार्रवाई होगी, फेज़ 2 मेडिकल या आगे कोई भी जानकारी होगी, वो इसी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के थ्रू आपको प्रदान की जाएगी। जो ARO लेवल पर कैटेगरीज हैं उनमें अग्निवीर जनरल ड्यूटी, अग्निवीर टेक्निकल, अग्निवीर क्लर्क को अभी उसका डेजिग्नेशन चेंज करके अग्निवीर ऑफिस असिस्टेंट कर दिया गया है। तो जो लोग अग्निवीर क्लर्क के लिए इच्छुक हैं वो अभी अग्निवीर ऑफिस असिस्टेंट और SKT के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसी के थ्रू उनका रजिस्ट्रेशन होगा। इसके अलावा अग्निवीर 10th पास ट्रेडमैन और अग्निवीर 8th पास ट्रेडमैन की रजिस्ट्रेशन भी जारी है। जो सेंट्रल कैटेगरीज हैं अग्निवीर विमेन MP या सोल्जर NA, सोल्जर वेट, इन सभी की नोटिफिकेशन भी साथ ही साथ जारी की गई है, लेकिन ये जोन के लेवल पर रजिस्ट्रेशन हो रहा है। इस बार की ऑनलाइन CE की प्रक्रिया 22 अप्रैल से स्टार्ट होगी। जितना हमारा रजिस्ट्रेशन होता है उसके हिसाब से आगे पूरी इसकी ऑनलाइन CE की प्रक्रिया की जो लेंथ है वो तय की जाएगी। जिन कैंडिडेट्स का रजिस्ट्रेशन सफल होता है उन सभी को उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर SMS भेजा जाएगा और रजिस्टर्ड ईमेल ID पर उनका एडमिट कार्ड भेजा जाएगा। हमारा फिर से आपसे अनुरोध है कि किसी भी प्रकार की आप अफवाहों का शिकार ना हो। हमारा जो भर्ती प्रोसेस है बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है और केवल मेरिट बेस्ड सिलेक्शन है। यदि आपको रजिस्ट्रेशन के दौरान या आगे किसी भी समय किसी स्टेज पर कोई परेशानी होती है तो आप ज्वाइन इंडियन आर्मी वेबसाइट में क्वेरी डाल सकते हैं, या आप जो कांगड़ा और चंबा के कैंडिडेट्स हैं ARO पालमपुर में आकर आपको जो दिक्कत आ रही है, जो आपको परेशानी हो रही है, उसको सॉल्व करवा सकते हैं। इसके दौरान कैंडिडेट्स ने काफ़ी उत्साह दिखाया है और भारी मात्रा में रजिस्ट्रेशन किया है और इस वजह से काफ़ी हेल्दी कंपटीशन रहा है पूरे सिलेक्शन प्रोसेस के दौरान। मेरी यही उम्मीद है कि इस बार भी हम भारी मात्रा में रजिस्ट्रेशन कैंडिडेट्स अपना करेंगे और आगे मेहनत से और पूरे जोश के साथ पूरे प्रोसेस के अंदर हिस्सा लेंगे।
एक बार फिर आपको बता दूं कि ये प्रोसेस पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट है और कोई भी आपकी किसी प्रकार से कोई मदद इसमें नहीं कर सकता है सिलेक्शन में। केवल आपकी जो सिलेक्शन है मेरिट बेस्ड ही होगी। मैं आप सभी को अपनी बेस्ट विशेस देना चाहता हूं जो कैंडिडेट्स रजिस्टर कर रहे हैं, और उम्मीद करता हूं कि पूरे जोश और उत्साह के साथ वो हमारे इस प्रोसेस के अंदर हिस्सा लेंगे। धन्यवाद। जय हिंद।